बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। स्टार पाकिस्तानी कुकिंग चैनल के साथ मैं हूं शुबाना, और आज हम शेयर करेंगे पालक और बेसन के स्नैक्स की रेसिपी जो बहुत से तरीक़ों से बनते हैं। मैंने उसमें से एक सिंपल सी रेसिपी आपके साथ शेयर करी। इसके बाद इंशाल्लाह आपके साथ बाकी रेसिपीज़ भी पालक की शेयर करेंगे हम। तो आइए चलते हैं, हम अपनी रेसिपी की तरफ चलते हैं, और साथ साथ मैं आपके इंग्रेडिएंट्स बताती रहती हूँ। मैंने ले ली पालक तकरीबन 2 गठलियाँ, और इसको मैंने काट कर धोकर सुखा लिया। इसके बाद मैंने इसको एक बाउल में रखा। तकरीबन 2 मुट्ठियों के बराबर मैंने इसमें से लिया, और मैंने इसमें अकॉर्डिंग टू टेस्ट सॉल्ट, और अकॉर्डिंग टू टेस्ट मैंने इसमें ऐड किया है रेड चिली पाउडर। मैंने पालक को बार बार बता रही हूँ कि मैंने पालक को बहुत रफली काटा है, बारीक नहीं काटा। मैंने इसको रफली काटा है। इसके बाद मैं इसमें 1 टीस्पून ज़ीरा, 1 टीस्पून मैं इसमें साबुत धनिया ऐड करूँगी। 1/2 टीस्पून मैंने इसमें ब्लैक पेपर ये ऐड की है, और बिल्कुल 1 पिंच मैंने इसमें वाइट पेपर ऐड किया है। कुछ चीज़ें जो थी वो रिकॉर्डिंग के दौरान नहीं आ सकी हैं, स्क्रीन के ऊपर नहीं शो हुई। इसके अलावा मैंने इसमें 1/2 टीस्पून कोरिएंडर पाउडर ऐड किया है, और 1/2 टीस्पून मैंने इसमें गरम मसाला पाउडर ऐड किया है। तकरीबन मैंने इसमें 1 बाउल ऐड किया है ब्रेड क्रम्स का, और साथ में मैंने इसमें ऐड किया है अजवाइन 1/2 टीस्पून, और 1.5 बाउल मैंने इसमें ऐड किया है बेसन। आप चाहें तो मैदा भी यूज़ कर सकते हैं, वाइट जो इसके लिए आप ऐड कर सकते हैं ऑल पर्पस फ्लोर, या फिर आप चाहें तो व्हीट फ्लोर भी ऐड कर सकते हैं। मैंने इसमें बेसन ऐड किया है। हम इसको अच्छे से मिक्स करेंगे, और तकरीबन मैंने हाफ से भी थोड़ा कप जो था पानी का यूज़ किया है, सिर्फ हल्का सा छींटा ही लगाया है। पहले बार जब मैंने इसको ऐड किया तो इसमें मैंने बेसन को ऐड किया। मैंने उसको मिक्स करने के बाद दोबारा फिर हम बेसन को जितनी बार ऐड करेंगे उसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे पहले। अब मैं इसमें दोबारा इसको, ये देखें थोड़ा सा पानी मैंने इसमें बिल्कुल ऐड किया। मैं इसको दोबारा से मिक्स कर लूँगी। अच्छे से हम इसको मिक्स कर लेंगे। और आप चाहें तो अनियन भी इसमें ऐड कर सकते हैं। ग्रीन चिलीज़ मैंने इसमें ऐड की हैं, अनियन ऐड नहीं किया। आप चाहें तो अनियन भी ऐड कर सकते हैं थोड़ा सा। मैंने इसमें तकरीबन ग्रीन चिलीज़ ऐड की हैं 3 ग्रीन चिलीज़ ऐड की हैं, और साथ में मैंने इसमें 1 गट्ठी फ्रेश कोरिएंडर हरा धनिया भी ऐड किया है। मैं आपको तमाम चीज़ें डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप नीचे देख सकते हैं, मैं आपको सब डिटेल वहाँ पर इंग्रेडिएंट्स के बता दूँगी। हम इसको अच्छी तरह मिक्स करेंगे, और पालक की नमी की वजह से ये बहुत अच्छे तरह से थोड़े पानी में भी मिक्स हो जाएगा। हम बिल्कुल टिक्कियाँ जो बनाएंगे, हम इसकी जो बनाएंगे कटलेट्स बारीक बारीक बनाएंगे, ताकि अंदर तक जब हम उनको फ्राई करें तो अंदर तक पक जाएं। अच्छी तरह हम इसको मिक्स करेंगे। ये देखें बिल्कुल एक फ़ाइन सी शेप में आ जाएगा ये। अब मैंने इसकी टिक्कियाँ बनानी शुरू कर दी हैं। तकरीबन 10 मिनट्स मैंने इसको रेस्ट पे रखा, और उसके बाद मैंने इसकी टिक्कियाँ बनाई हैं। किसी भी शेप में बनाएं आप। 1 एग मैंने ले लिया, एग को अच्छी तरह बीट कर लिया। एग को बहुत अच्छी तरह बीट करने के बाद मैं टिक्कियों को इसके अंदर डबोकर इसमें डिप करूँगी, और साथ में मैंने ले ली हैं ब्रेड क्रम्स।
इन कटलेट्स को, इन टिक्कियों को इसमें डिप करने के बाद मैंने ऑयल रखा हुआ था पैन में, मैं उसके अंदर रखती जाऊंगी। मैंने इतना ऑयल लिया है कि जो कटलेट्स हैं, जो टिक्कियाँ हैं, ये इसमें हाफ़ डिप हो गई हैं। आप चाहें तो डीप फ्राई भी कर सकते हैं। बिल्कुल हमने मीडियम लो फ्लेम पर इनको पकाना है ताकि ये अंदर तक अच्छे से गल जाएं। दोनों साइड से इनको अच्छी तरह सेक लें। बिल्कुल बारीक बनाएं। आपको स्क्रीन पे मोटी लग रही है, मैंने बारीक बनाई थी, वरना अंदर से कच्ची रह जाएंगी। उम्मीद है कि आपको ये रेसिपी पसंद आई होगी। आप मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें मेरी रेसिपीज़ को, और कमेंट ज़रूर किया करें, और अपना बहुत सा ख्याल रखें। इंशाल्लाह फिर किसी नई रेसिपी के साथ आपके साथ मुलाकात होगी। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। थैंक्स फॉर वॉचिंग।